ये मध्य प्रदेश का धुआंधार जलप्रपात है, जबलपुर का भेड़ा घाट। यहाँ पर नर्मदा नदी 30 मीटर गहराई में गिरती है, इसलिए यहाँ पर पानी से धुआं उठता है और इसी कारण इसका नाम धुआंधार जलप्रपात रखा गया है। और यहाँ पर टूरिज्म इंडस्ट्री बहुत बड़ी है, 1000 से ज्यादा दुकानें हैं और 20,000 लोगों को यहाँ पर प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रूप से रोजगार मिलता है। अगर आप भी टूरिज्म और ट्रैवल इंडस्ट्री में अपना रोजगार तलाशना चाहते हैं तो आप डाउनलोड कर लीजिए फ्रीडम ऐप। फ्रीडम ऐप पर एक ऐसा कोर्स है जिससे आप टूरिज्म और ट्रैवल इंडस्ट्री की तमाम चीजें सीख सकते हैं और हर महीने 2 लाख रुपए कमा सकते हैं।